ग्लोबल साउंड आप लोगों की मनोरंजन के लिए एक छोटा सा साउंड टेस्टिंग करता है। हमारी चौखट में दाखिल होने के बाद बड़े बड़े बलवान सर झुका देते हैं। हम उन्हें ही नहीं, या हम उनकी आत्मा को भी कैद कर लेते हैं। जो भी आप उनके साथ बगावत करने की कोशिश करेगा, काट डालूंगा। वो क्या है? ग्लोबल साउंड साधा से थोड़े देर में सोने क्या चला गया। तुम लोग तो शोर मचाने लगे। चलो चलो अपने बिल में जाओ, तुम सबका बाप आ गया। ग्लोबल साउंड साधा से को दौड़ा दौड़ा कर ना मारा और अपनी जान के लिए गिड़गिड़ाने पर मजबूर ना किया तो मैं मर्द की औलाद नहीं। ग्लोबल साउंड साधा से जिद्दी किस्म का इंसान हूँ जो ठान लेता हूँ उसे पूरा करने के लिए अपनी जिंदगी दांव पर लगा देता हूँ। सोचता तक नहीं, और आज जनता मुझे उस कुर्सी पर देखना चाहती है। आप में और मुझ में ज्यादा फर्क नहीं है, ग्लोबल स्मॉल डिफरेंस है। आपकी बातों पर जनता तालियां बजाएगी, लेकिन मेरी बातों पर सीटियां बजाएगी।